बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट। दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर में सृष्टि है लघुचाप क्षेत्र 2 दिन में नहीं पारे सुदृश लघुचाप रूप। लघुचाप नेब कि भयंकर बात्या रूप विदेशी पाणीपाग संस्थार आकलन। बात्या नहीं बढ़ाऊँ भय एपटे थरथर शीतर कांपिब सारा ओडिशा। हाड़ थोर घर बाहर को बाहर मना यू जिला को सतर्क सूचना। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुं आजर ताजा खबर। तेज या संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन जानिबा ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु। जदि आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती हमर चैनल को पूर्व सब्सक्राइब करनाती तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेज दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर एवं भारत महासागर पार्श्ववर्ती विषुव रेखा निकट में सृष्टि होता घूर्णिबेल प्रभाव में एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछे। समुद्र पतन ठारू 7.6 किलोमीटर पर्यंत व्यापी रही घूर्णिबेल। आसंता 48 घंटा मध्य यह अधिक घनीभूत होई सुदृश लघुचाप रूप नेब एवं परे बात्या नहीं सठिक आकलन कर तेबे भारतीय पाणीपाग विभाग आकलन अनुसार 12 तारीख मध्य यह उत्तर पश्चिम दिगरे गति कर जहाँकि तमिलनाडु और पुडुचेरी उपकूल मुहां हो पारे। सेपटे बंगोपसागर आगक आहरी लघुचाप क्षेत्र सृष्टि नहीं आशंका करिछि अंतर्जातीय पाणीपाग संस्था ओइडी जहाँकि आसुची पुणी सीरीज लघुचाप। तेबे एने भारतीय पाणीपाग विभाग किछि सूचना देई नथिले मध्य आगको लघुचाप सृष्टि होला परे बात्या नहीं स्पष्ट सूचना मिल पारिबो बोली कहा जाउछे। आउ सेपटे राज्य को थराउछि शीत। आसंता 2 दिन मध्य बढ़िबो शीत। राज्य में बढ़िबो थंडार परिमाण। आसंता 12 तारीख पर रातिर पारद खसिबा सहित शीत बढ़िबो। राज्य में पारद 2 ରୁ 3 डिग्री खसी पारे बोली पूर्वानुमान कर जायछि। एथिलागि भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु एक विवरणी जारी कर जायछि। तबे किछि दिन हेबो भुवनेश्वर कटक समेत उपकूल एवं आभ्यंतरीण जिले में थंडार परिमाण बढ़ी। तेज विशेषकर कोरापुट और कंधमाल में अधिक ठंडा अनुभूत होउछे। पाणीपाग विभाग नवेम्बर 14 तारीख जाए राज्यर अधिकांश स्थान में पाग शुष्क रहिबा नै सूचना मिली। तेज गतकाली राति सिमिलीगुड़ा राज्यर सबुठारु ठंडा सहर थिबा कोरापुट जिला सिमिलीगुड़ा रे तापमात्रा 12.8 डिग्री रेकर्ड होइता बेले कंधमाल जिला जी उदयगिरी रे 13.4 डिग्री, कोरापुट रे 14 डिग्री और दारिंगबाड़ी रे 14.5 डिग्री रेकर्ड कर जाइछे। तेज गतकाली राजधानी भुवनेश्वर सर्वाधिक तापमात्रा 31.6 डिग्री रेकर्ड कर जाइथिबा बेले सर्वनिम्न 21.9 डिग्री रही। तेज आज राज्यर केतक स्थान में घन कुहुड़ी देखा मिलता। अनुगुल, कलाहांडी, बलांगीर और गजपति जिले में मध्यम धरणर कुहुड़ी देखा मिलता।